नाम ही काफ़ी है, मसाला बॉम्ब चिकन। एक बाइट और टेस्ट बड्स में धमाका। सबसे पहले गरम तेल में गए खड़े मसाले और इसमें गए कस्तूरी मेथी, बस यही है वो ढाबा वाली खुशबू। फिर पतले पत्ते स्लाइड्स अनियन क्यूब्स और टमाटो क्यूब्स, थोड़ा सा नमक डाल के सही बेस तैयार किया और मिर्ची बहुत सारा। अब गया इसमें मैरिनेटेड चिकन, एकदम जूसी और स्पाइसी। सारे मसाले डालेंगे और उसको अच्छे से पका लेंगे। थोड़े और फ्लेवर ब्लास्ट के लिए इसमें डालेंगे शिमला मिर्च, स्प्रिंग अनियंस और गरम मसाला। यही है असली मसाला बॉम्ब चिकन, तीखा ढाबा स्टाइल, ज़बरदस्त।